الله أحسن الخالقين الذي فضل رسولنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم على جميع العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعليه وعلى آله وصحبه وأزواجه أمهات المؤمنين وابنيه الغوث الأعظم الجيلان أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم تمام اهل ایمان حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ہم سب سے پہلے سید ابرار و پیار شہنشاہ ذی وقار کائنات کے اولین فصل بہار عرب کے ناقہ سوار بے چین دلوں کے قرار رسولوں کے سردار جانے جانو جانے بہار دونوں جہاں کے مجھے مختار نیچر اعظم رسول اعظم نبی اعظم رہبر اعظم سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین انیس الغریبین بے کسوں کے کس بے بچوں کے بس غریبوں کے ماں باپ یتیموں کے مل جا حضور اقدس قاسم النعم مالک الارض رتاب امم معطی منعم قسم قیوم ولی والی علی عالی کاشان قرب راف رتب معی کافی حفیظ وافی شفی شافی افو آفی غفور جمیل عزیز جلیل وحاب قریب غنی عظیم خلیفہ مطلق حضرت رب مالک الناس قیام العرب ولی الفضل رفیع المثل ممتنع الامثال صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں اپنی غلامی اپنی محبت اور اپنی وفاداری کا ثبوت پیش کرتے ہوئے پڑھیں بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا طبیبنا شفیعنا نبینا مولانا بارک وسلم وسلم علیک یا سیدی یا حبیبی یا طبیب قلبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بے پناہ احسان ہے اس رب قدیر کا جس نے اپنے فضل و کرم سے ہم جیسے بدکاروں کو اپنے پیارے حبیب احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری و پاک امت میں پیدا فرمایا آج ہم سب میلاد رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے موقع پر یہاں جمع ہوئے ہیں ہم یہاں ذکر رسول یاد رسول اور خراج احترام و عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں مگر جب بھی ہم ذکر کی محفل سجاتے ہیں تب بھی فطری طور پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ذکر تو اس کا کیا جاتا ہے جس کی حقیقت کو جانتے ہوتے ہو کیا اس شاہکار عالم ایجاد کی حقیقت کو کوئی سمجھ سکتا ہے کیا فکری طور پر ان کی عظمتوں کا احاطہ کیا جا سکتا ہے کیا ہماری فکر ہمارا شعور ہمارا ذہن ہمارا ادراک ان بلندیوں کو پہنچ سکتا ہے جہاں نبی اکرم کے قدم آنے ناز پہنچے ہیں ہم تو ہم ہیں جب ان کی حقیقت جبریل امین جانے جب ان کی حقیقت صدیق اکبر وہ خلیفہ آدم و خلیفہ اوپر نہ جانے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا صدیق سارا وقت میرے ساتھ رہتے ہو غار میں میرے ساتھ تھے سارا دن میرے ساتھ گزارتے ہو مگر سن لو مجھ محمد کی حقیقت میرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا تھا کہ اے جبریل تمہاری عمر کتنی ہے تو جبریل علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مجھے یہ تو نہیں معلوم کہ میری عمر کتنی ہے مگر ایک ستارہ عرش اعظم پر 70,000 سال کے بعد طلوع ہوتا تھا میں نے اسے 72,000 مرتبہ دیکھا ہے تو میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا کہ جبریل جانتے ہو اس ورنہ کون تھا وعزت و ربی انا ذالک الکوکب وہ میرے رب کے عزت و جلال کی قسم ہے کہ وہ ستارہ میں ہی تھا میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باہر تشریف لا رہے ہیں ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا دیکھتی ہیں
कि बहुत ज्यादा बरसात हो रही है, बारिश हो रही है और नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से बारिश में भीग रहे हैं। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हुजरे पाक में तशरीफ लाए तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने आपकी पुश्त अनवर पर हाथ रखा, आपके शानों पर हाथ रखा, कहीं नमी का असर नहीं था। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आयशा क्या कर रही हो? हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जब आप बाहर तशरीफ ला रहे थे तो बारिश हो रही थी, मगर आपके बदन पर, आपके जिस्म में अतहर पर कहीं नमी का असर नहीं है। तो मेरे आका और मौला दाना इब्न गैब ने पूछा, क्या आयशा तुमने अपने सर पे क्या रखा है? कहा या रसूलल्लाह मैं अपनी चादर तलाश कर रही थी, नहीं मिली तो मैंने आपकी चादर जल्दी रख ली। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयशा ये इसी चादर की बरकत है कि वो नूर की बारिश जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उस पर हर वक्त फरमाता है वो तुम देख रही थी, वो जिसकी चादर में इतनी बरकत हो। और यहाँ से एक बात और जाहिर आई, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा जो राज सारे खैबत है नबी अकरम की, वो भी हकीकतन हुजूर अलैहि सलातो व सलाम के मर्तबे से वाकिफ नहीं। तो अब अगर जो कहे कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरे आका मौला ये जानते थे, वो नहीं जानते थे, ये कर सकते थे, वो कर नहीं सकते थे, उनके लिए सिर्फ मैं इतना ही कहता हूँ, और डरो खुदा से, होश करो, कुछ मकरोनिया से काम न लो, या इस्लाम पे चलना सीखो, या इस्लाम का नाम न लो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मोहतरम नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हकीकत कोई नहीं समझ सकता। जो ये दावे करे, जो पूछ पूछ के इश्क करते हैं, वो इश्क नहीं हुआ। इश्क अपने फैसले करने में खुद बड़ा दिलेर होता है, इश्क पूछ पूछ के फैसले नहीं करता। कहीं साहिबा ने पूछा कि यार रसूलल्लाह कुरान में आया है, कहीं हदीस में आपने फरमाया है कि आप जो वजू फरमाते हैं उसका जो पानी गिर रहा है वो अपने हाथों में ले लें, अपने चेहरों पर मल लें, कहीं कुरान के अंदर कोई हाफिज नहीं बता सकता? वो कहीं ये हुक्म नहीं आया कि जब मेरा नबी वजू करे उसके पानी को अपने कपड़े पर लगाओ, वो जब लुआबे तहत जमीन पर थूके जमीन पर ना जाने दो, अपने हाथों पर लो, अपने चेहरे पर लो। वो इश्क ने अपना फैसला कर लिया, क्योंकि इश्क ने अपना अपने फैसले करने में खुद बड़ा दिलेर होता है। क्यों क्यों भी किसी ने कहा था, जब आदम अलैहि सलाम को सजदे करने का वक्त आया, इबलीस ने कहा मैं आग से हूँ, ये मिट्टी से है, क्यों करूँ? और क्यों इबलीस वाले आज भी क्यों क्यों कर रहे हैं, और सहाबा वाले आज भी कह रहे हैं वो करूँ करे नाम पे जा पिता न तो फेंक जा फे जहाँ पिता पिता तो जहाँ से भी नहीं जी भरा भरा क्या करोड़ों का जहाँ नहीं। मोहतरम सामने नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हकीकत जानना किसी के लिए आसान नहीं है। वो हकीकत जिसे सिर्फ उनका बनाने वाला, वो मालिक हकीकी, वो खालिक हकीकी ही वाकिफ है। तो जब हम जब हकीकत को जानते ही नहीं है तो फिर यहाँ क्यों बैठे बैठे हैं, यूं मुस्कुराते और चमकते हुए चेहरे लेके हम क्यों उनकी बातें सुनने आए हैं? हकीकत यह है कि हम यहाँ हकीकत रिसालत का बयान करने का हक अदा करने नहीं आए, बल्कि हम यहाँ इसलिए आए हैं कि जिक्र रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बरकत से अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारी मगफिरत फरमा दे, अपने हबीब की जिक्र के सदके अल्लाह तबारक व तआला हमारी निजात का जरिया कर दे। ये वो तमन्ना है जो हमें यहाँ ले आई है, वरना हम कहाँ और जमाल मुस्तफा कहाँ, हम कहाँ वो नय्यरे ताबा कहाँ, वो हम कहाँ वो सैयद दुनिया में कोई खिलाफ कहा लगाए रहने तो दावे नबी इसे खबर है कि चमकेंगे माता कहा। मोहतरम सामने नाज़रीन, आपको पता होना चाहिए कि आज से दो सदियां गुजर गई, यूरोप में कॉन्फ्रेंस लाई गई फ्रांस के अंदर, जिसमें यह टॉपिक रखा गया था कि कोई भी दुनिया की कौम जब सियासी मैदान में एक बार
हार जाती है, शिकस्त खा जाती है, दोबारा कभी नहीं उभरती। चीन की पुरानी तहजीब एक बार सियासी मैदान में शिकस्त खा गई, दोबारा नहीं उभरी। आखिर वो कौन सी ताकत है, वो कौन सी कुव्वत है जो मुसलमानों को हर बार दबाती है, मुसलमान और उभर के आ जाते हैं? वो कौन सी कुव्वत इन्हें अता की गई है? इनकी कुदरत में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इनके अंदर कौन सी लचक पैदा की है कि इन्हें जितना डुबाओ उतना उभर के आते हैं? वो जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, इधर डूबे उधर निकले। आप जरा दुनिया का और तारीख का मुताला करें, आपको पता चलेगा कि जब जब इस्लाम को दबाने की कोशिश की गई है, इस्लाम उतना ही उभर के आया है। कभी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी आए, तो कभी नूरुद्दीन उज़ंगी आए, कभी औरंगजेब आलमगीर आए, तो कभी अल्लामा फज़ल खैराबादी आए, कभी इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत आए, तो कभी अल्लामा ख़ादिम ख़ालिद रज़वी आए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुदरत में जो लचक दी है इस्लाम को, बेइंतहा है, बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल दुनिया में नहीं दे सकता है। तो जब वो कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, तो टॉपिक पे जब बात हुई, तो उन्हें मालूम पड़ा कि मुसलमानों की जो अपने नबी से मोहब्बत है वो बड़ी बेमिसाल है। ये पे नबी से ऐसी मोहब्बत करते हैं और इसी मोहब्बत के चलते बार बार इस्लाम डूब कर उभर आता है। आखिर वो मोहब्बत कौन सी मोहब्बत है? वो मोहब्बत कैसी मोहब्बत है? वो मोहब्बत वो मोहब्बत है कि गारे सौर में सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की गोद में मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सर रख के आराम फरमा रहे हैं। एक सुराख सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपना अंगूठा रखा हुआ है, सांप डसता है, सांप डसे जा रहा है, उनके बदन में जुम्बिश नहीं आती है, ये वो इश्क है, वो इश्क है खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 6 लाख का लश्कर सामने खड़ा है, जंग रुकवाती है, कहां कमानोपी ढूंढो, मेरी टोपी नहीं रही है। मुझे लगता है कि अगर आज के जमाने में खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अगर अपनी टोपी रोपी में हुजूर अलैहिस्सलाम का बाल रख लिया होता तो बड़े फटवे लगते उन पर शिर्क के, ये कहां तुमने कर लिया, ये कहां हुक्म मिला। मगर अल्हम्दुलिल्लाह वो सहाबी थे, वो आशिक थे इश्क अपने फैसले करने में, खुद बड़ा दिल होता है। उन्होंने टोपी तलाश की, टोपी नहीं मिली, फिर उन्होंने देखा कि एक नौजवान पूरा पूरा दिन नशे में पूरे पर्दे में हुआ है, घोड़े पे आता है, काफिरों के लश्कर में घुस जाता है और कहता है, ज़बाने हाथ से कहता है कि सिकंदर इधर आ, हुनर आजमाए, तू तीर आजमा, हम जिगर आजमाए। वो घुस जाता है, वो मारने आता है, वो काफिरों को मारता रहता है। फिर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपना घोड़ा लेकर उसके पास पहुंचते हैं, कहते हैं तू कौन है? वो नाम बताती है, वो कहती है मैं आपकी बीवी हूँ। कहा तुम्हें तलवारबाजी कहाँ से आ गई, कैसे काफिरों का मारने लगी? कहा बात ये है कि आज टोपी मेरे पास है, तो जनाबे आली और जंग की जो फतेह है वो किसी और की वजह से नहीं, वो मेरे आका मौला मोहम्मद मुस्तफा उस शाहकार आलम इजाज के बाल की बरकत है, और जिसके बाल इतने बाबरकत है उसकी जात इतनी बाबरकत होगी। तो आज के दौर में हम सबको चाहेंगे कि अपने आका मौला उस शाहकार आलम इजाज से टूट के मोहब्बत करें। आप खुद देखिए मुल्क के अंदर जालिम हुकूमत है, जालिम हुक्मरान जुल्म पर जुल्म किए जा रहे हैं, त्रिपुरा का हाल देखें। इन सारे हाल की वजह सिर्फ एक है कि हमने हुजूर अलैहिस्सलाम की इज्जत पर पहरा नहीं दिया। जब सीए और नासी आया तो शाहीन बाग बन गए, हर जगह धरने हुए, मगर जब हुजूर की गुस्ताखी हुई तो मुसलमान चुप करके बैठ गए, तब कहीं शाहीन बाग नहीं बना। और अगर ऐसा ही रहा, अगर आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत न रही तो वो आपको घर में घुस के मारेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप घर वापस से दुनिया वापस में रहे, उसका सिर्फ एक तरीका है कि मोहम्मद से वफा तूने, तो हम दे रहे हैं कि जहाँ चीज है क्या लोहे कलम दे रहे हैं। जहाँ बैठिए आप नौजवान स्कूल में पढ़ने में कोई फर्क नहीं पड़ता, जहाँ बैठिए हुजूर की बात करें, अपने आका मौला की मीराद करें, अपने आका मौला की शान बयान करें। ये न कहें कि ये जानते थे वो नहीं जानते थे, ये करते थे वो नहीं करते थे, ये सहाबा का तरीका नहीं है, सहाबा ने तो क्या क्या कहा है। आप कब्र में जाएंगे, अगर आप से कोई बंदा आके यूं कहे कि आपका रब कौन है और आपका दीन क्या है, अगर मुझसे कोई इंसान कहता है कि मेरा रब अल्लाह है और मेरा दीन इस्लाम है, मैं फौरन मुसलमान मान लूंगा। आप भी मान लेंगे, जाहिर सी बात है, उसका रब अल्लाह है, दीन इस्लाम है, तो वो मुसलमान है, मगर फरिश्ते नहीं मानते।
कब्र में आप जाएंगे, मुनकर नकी आएंगे, तीन सवाल करेंगे। पहला सवाल होगा मन रब का। तेरा रब कौन है? कहेगा अल्लाह। फिर पूछेंगे माँ दीन का, तेरा दीन क्या है? फिर कहेगा इस्लाम। और आखिरी सवाल, सबसे अहम सवाल, हुजूर को दिखाया जाएगा और कहा जाएगा माँ को तकल्लुफ हाजिर रजू, इस नबी के साथ तूने क्या वफा की है? तो फैसला आपको करना है, दुनिया में आप क्या कह रहे हैं? ये तो नहीं कह रहे कि ये जानते थे, वो नहीं जानते थे। अगर ये है तो सोच ले क्या जवाब फरिश्तों को। अगर फरिश्तों ने हमसे पूछा तो हम तो यूं कहेंगे कि सर पर कहूंगा कि मालिक मौला कहा तुझे, बागे अमीर का गुने से पा रहा हूं तुझे, वो तेरे पे बस ऐबे तनाही से है बरी, हैरान हूं मेरे शाह क्या कह रहा हूं तुझे। लेकिन रजा ने खत्म सुखल इस पे कर दिया, खालिक का बंदा हक का आता है तुझे। अल्लाह मोहतरम सामने नाज़रीन, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ हश्र वफ़ा की। ये दुनिया जो कायम है, ये खैमा अखलाक का है, सब हुज़ूर के दम से है। वो और होंगे उनके अकीदे और होंगे जो कहते हैं नबी मर गए। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो ना हो तो कुछ न हो। वो जान है वो जहां की, जान है तो जहां है। होना ये फूल तो फिर बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने तहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, ये ना साकी हो तो फिर मैं भी ना हो, तुम भी ना हो, बज़्मे तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो। खैमा अखलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़े हस्ती तपिशा मादा इसी नाम से है। बिलाखिर ये या रसूल अल्लाह, जिंदगियां खत्म हुई और कलम टूट गए, तेरे औसाफ का एक बात भी पूरा हुआ। मोहतरम सामने नाज़रीन, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें उस अकीदे पर कायम और दायम रखे और उसी अकीदे पर हमें दुनिया से उठाए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लेकर इमाम अहले सुन्नत शाह इमाम अहमद रज़ा खान तक चला और उसी अकीदे पर हमें खैर के साथ उठाए। और बस वही के उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गया उसे काम, लिल्लाहि अलहम्द में दुनिया से मुसलमान गया। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम। लोस मोहब्बत हो बेबाक सदाकत।